ناظرین پروگرام جرم انجام کے ساتھ میں ہوں طارق حفیظ۔ بچوں کو خصوصاً خصوصی نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے اور عموماً ہمارے معاشرے میں اغوا کی وارداتیں تو بڑھتی چلی جا رہی ہیں، لیکن گھناؤنے ہتھ کنڈے جو اس معاشرے میں صفاق لوگ جو ہیں وہ اپناتے ہیں وہ بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ اس علاقے میں ہوا اس طرح کہ بچی پہلے اغوا ہوئی اور اس کے بعد اس کے ساتھ نکاح کیا گیا۔ کم سنی کی شادیاں اور کم عمری میں شادی، اس کے بارے میں اسلام نے بڑی واضح طور پر ہدایت کی ہے، واضح فرمان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ قانون بھی اس حوالے سے انتہائی سخت ہے۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ نہ تو ہماری پولیس متعلقہ دفاع لگاتی ہے اور نہ ہی ان کو انصاف مل پاتا ہے۔ 5 دن بچی گھر سے باہر رہی اور پتہ اس وقت چلا کہ جب اس کا نکاح نامہ تھانے پہنچا دیا گیا۔ معاملہ کیا تھا، کس طریقے سے یہ سارا معاملہ ہوا اور اس کے پیچھے کون سے عوامل کار فرما ہیں، یہی فیملی سے جانتے ہیں۔ ناظرین فرید کالونی کا علاقہ ہے، کوٹ لکھپت تھانہ جو ہے وہ اس کو لگتا ہے، چونکہ امر سدھو کے بالکل ساتھ ہی ہے یہ، اور بابر چوک کا ایریا۔ یہاں سے ایک لڑکی 13 سال اور چند ماہ جس کی عمر ہے، جس میں برتھ سرٹیفکیٹ بھی اگر دیکھا جائے وہ تصدیق شدہ برتھ سرٹیفکیٹ کے مطابق اس کی 13 سال کچھ ماہ عمر بنتی ہے، اور اس بچی کے ساتھ نکاح پڑھایا جاتا ہے۔ نکاح پڑھانے کے بعد پولیس کے پاس جب یہ لوگ جاتے ہیں، فیملی جاتی ہے، تو پولیس جو ہے وہ اس پر اغوا کی بھی ایف آئی آر نہیں دیتی، بلکہ وہاں پہ 496A سیکشن لگا دیتی ہے۔ پولیس کی سب سے بڑی زیادتی یہ ہے کہ جب ان کو برتھ سرٹیفکیٹ دکھایا گیا اور جب بتایا گیا کہ وہ سن بلوغت کو نہیں پہنچی، 310A سیکشن جو ہے وہ اس پر لاگو ہوتا ہے، جس کی 7 سال قید کی سزا ہے۔ کیونکہ لڑکی جب تک 16 سال کی نہیں ہوگی اس کی شادی نہیں کی جا سکتی، اور لڑکا 18 سال ہے۔ سن بلوغت میں جب لڑکی یا لڑکا قدم رکھتے ہیں تو اس کے بعد ان کی شادی جو ہے وہ کروائی جا سکتی ہے، اور اسلام بھی اس بارے میں واضح ہدایت دیتا ہے، اور اس کے علاوہ پاکستان پینل کوڈ کے ضابطے جو ہیں وہ اس حوالے سے رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ لیکن ہوا کیا کہ 496A لگایا گیا، پولیس کی جانب سے زیادتی کی گئی، کیونکہ یہ لوگ غریب ہیں اور ان کی کسی نے نہیں سنی، بلکہ ان کے کاغذ جو ہے وہ پھینک کے مارے گئے۔ پولیس کا رویہ جو ہے وہ یہاں تک پہنچا کہ پولیس ریفارمز کی باتیں تو کی جاتی ہیں اور بڑے بڑے دعوے بھی کیے جاتے ہیں، لیکن آخر کہاں ہیں پولیس ریفارمز جب ان غریب لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، جب ان کی بچی کو اٹھایا جاتا ہے اور جا کر نکاح کر لیا جاتا ہے۔ بچی بالکل ناسمجھ ہے کیونکہ وہ ابھی بالغ نہیں ہوئی، ابھی وہ کم سن ہے، اور اس کے بعد نکاح نامہ جو ہے وہ تھانے میں بھیج دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ان کو دوبارہ پولیس بلاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ بالکل فارغ ہیں، اب ہم کوئی کاروائی نہیں کر سکتے۔ کیسا انصاف ہے، کیسا معاشرہ ہے، کیسا ملک ہے، یہ کس جگہ پر ہم رہ رہے ہیں؟ تو پھر غریب جو ہے وہ کیا کرے، کہاں جائے، کس کے پاس فریاد لے کر جائے اگر پولیس اس کی نہیں سنے گی، یا پولیس جو ہے وہ صحیح راستے کا تعین نہیں کرے گی اور تفتیشی جو ہے وہ صحیح لوگوں تک نہیں پہنچے گا، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے اس معاشرے کا۔ یہاں پر دو لوگ میرے ساتھ موجود ہیں، فیملی ممبران ہیں، ان سے بات کریں گے، والد والدہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، پہلے انہی کی جانب بڑھیں گے۔ آپ کی بیٹی جو ہے وہ کسی جگہ کام کرتی تھی؟ نہیں، میں گھروں میں کام کرتی ہوں، میری بیٹی ایک چھوٹی تھی ایک بڑی تھی میرے ساتھ۔ اچھا، تو ہم کام کرنے کے لیے گئے ہیں، تو میں اگلے گھر میں کام کرنے چل گئی، اس گھر میں اپنی بیٹی کو چھوڑ کے گئی ہوں کہ تم کام کرو، یہاں میں آگے سے کام کر کے آتی ہوں آپ کی طرف۔ تو میں جب تک آئی ہوں نا، تو باجی نے کہا بھی ابھی لڑکی باہر گئی ہے، جیسے کسی باہر کو گئی ہے تو کہتی گراج دھوتے ہیں، کوٹھیوں میں گراج ہوتا ہے، گراج دھوتے دھوتے کہتی باہر غائب ہو گئی، مجھے نہیں پتا چلا کہاں گئی ہے۔ مطلب آپ کی بیٹی آپ کے ساتھ کام میں ہاتھ بٹاتی تھی؟ ہاں جی بالکل، ٹھیک ہے بالکل۔ تو نا کام کرتے کرتے باہر گیٹ سے باہر کام ہی کر رہی تھی، گیٹ سے باہر غائب ہوئی ہے۔ تو پھر ہم نا جب انہوں نے سب نے کہا بھی ڈھونڈتے رہے ہیں، پہلے بھی شاید بچی ادھر ادھر ہو گئی ہے یا کسی کے گھر میں گئی چلی ہے، بتھیرا ڈھونڈا پر نہیں ملی۔ تو ہم تھانے میں گئے ہیں، تھانے میں درخواست دینے کے لیے گئے ہیں، پہلے وہ ڈرامے کرنے لگے ہیں، پہلے 15 پہ کال کی ہے، 15 پہ جب کال کی ہے نا، انہوں نے اتنی باتیں سنائی ہیں، بچی نچور ہے، یہ ہے، اس کا کوئی عشق چل رہا تھا، یہ ہے۔ آپ لوگوں نے جب 15 پہ کال کی تو 15 والوں نے آپ کو کیا کہا؟ اب بچی کا کہیں عشق ہو رہا تھا کیا، پہلے وہ کسی کے ساتھ سیٹ تھی، اتنی باتیں سنائی ہیں، ہماری بچی چلی گئی ہے، پر یہ تو غور انہوں نے کیا، یہ پولیس نے آپ کو باتیں سنائی ہیں؟ یہ باتیں جہاں پہ 15 پہ کال کی تو انہوں نے آپ کو باتیں سنائی ہیں؟ یہ باتیں ٹائم پہ سنائی، اسی وقت سنائی ہے انہوں نے باتیں، ایسے انہوں نے کاروائی بالکل نہیں کی، پہلے اتنی باتیں سنائی، ماں باپ کے لیے تو مرنے کا مقام ہے نا، اتنی باتیں سنائی ہیں،
फिर माँ बो उनसे करके तो फिर उन्होंने कहा थाने जाओ, थाने में भी दरखास्त दो। थाने गए हैं, फिर वहाँ दरखास्त दी। वन फाइव पे कॉल की तो पुलिस नहीं आई? आई है, बस वो लिखी पढ़ी की है, बस चले गए हैं उसी वक्त, कुछ अच्छा, भी नहीं किया। अच्छा, तो जगह देखी वही, टाइम टूम जो बातें सुनानी थी वो चले गए सुना के। ठीक है, क्यों कहते थाने जाओ, थाने में दरखास्त दो। हम थाने आए तो उन्होंने कहा पहले बाहर जाओ, वहाँ बैठा है उससे दरखास्त दो। वहाँ गए हैं तो वो कह रहे हैं हमारे मेहमान बैठे हैं, ठीक है ना, अभी हम बिजी हैं, आप बाहर बैठे हैं। हम कभी अंदर जा रहे हैं, कभी बाहर जा रहे हैं, मतलब उनको उनको कोई एहसास नहीं है कि किसी की बच्ची गायब हो गई है। चक्कर नहीं है, मैं रोई जा रही हूँ पर उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, कभी कहते हैं अंदर, कभी कभी बाहर। फिर मैंने किसी का मिंत तरला किया, उन्होंने कह कह के फिर दरख्वास्त लिखवाई है, लिखवा के तो फिर कहते हैं चले आए हम, कहते हैं हम ढूंढते हैं, कोशिश करते हैं, पर 72 घंटे से पहले कार्रवाई नहीं होगी। अच्छा, ये भी उन्होंने कहा कि 72 घंटे के बाद तक कोई कार्रवाई नहीं हम कर सकते। क्या बता आपकी बेटी खुद चली गई है, क्या बेटा उसकी रजामंदी से गई है, इतनी बातें उन्होंने। तो आपने उनको एज बताई, उसकी उम्र बताई, बच्ची सब बताई है। वो आगे से इतनी बातें कहते हैं लड़की है, बड़ी है, कोई ये है वो है, बड़ी बातें थानों वालों ने भी सुनाई हमारी बेटी के बारे में। हम फिर चुप करके घर आ गए, फिर इनको भेजा शाम को, उन्होंने कहा 2 दिन का टाइम ठहरो, 2 दिन के बाद तुम्हें बच्ची मिल जाएगी, पर्चा ना कटाओ। जैसे उनको पैसा नहीं लग जाता, उनको पैसा सारा, हमारी वो कार्रवाई की ही नहीं, उनको बिल्कुल किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं। अगवा के मामले में तो ऐसा ही है कि अगर 72 घंटे देखते हैं कि अगर बच्ची आ जाती, खुद या बच्चा आ जाता है तो वो ठीक है, अगर नहीं आते तो वो कार्रवाई कर लेते हैं। लेकिन रवैया कैसा था पुलिस का, क्या हित का मेज रवैया था? आपकी बच्ची किसी के साथ भाग गई है, जो उसकी सेटिंग थी, जो आपकी किसी बच्ची के काम मंगनी की है, तो वो जबरदस्ती मसलन जैसे रिश्ता तोड़ा है वो ले गए हैं, उनकी रजामंदी से गई है, ऐसे बच्चा जाता नहीं है। बच्ची के रिश्ते की कहीं बात चल रही थी आप? नहीं, किसी के साथ कोई रिश्ते की बात नहीं, वो छोटी बच्ची है मेरी। मैंने अभी बड़ी बेटी का ब्याह किया, उससे छोटी अभी है, ये सबसे छोटी है मेरी बेटी। अच्छा, वो हाथ बटाती थी और वहीं से गायब हो गई? वहीं से गायब हुई। अच्छा, फिर आपको कैसे पता चला? पता नहीं, मैंने ढूंढा है ना काफी, तो नहीं मिली वो मुझे। तो मुझे जैसे दिल को नहीं, मेरे लगता लगता मेरी बच्ची गुम हो गई है, मेरी बच्ची को जैसे अगवा नहीं कर लिया, नहीं तो मेरी बच्ची मेरे एक मिनट भी मेरे बगैर नहीं रहती, मेरे बच्चे रहते ही नहीं है, मेरी बेटियां किसी के पास नहीं रहती, अपने चाचू के पास, कभी तायों के पास, कभी भी नहीं रही किसी के पास, वो आपके साथ ही रहती, मेरे पास ही रहती, वो नहीं किसी के पास नहीं जाती। तो इन थानों वालों ने इतनी बातें सुनाई है ना, ये थाना कोट लखपत है जिसकी बात आप बता रही हैं जी। अच्छा, ये शौकत चीमा हो गया, जो जुल्फकार हो गया, ये सारे बीच में मिली भक्त है। शौकत चीमा जो SHO है जी, और जुल्फकार चीमा जो तफ्तीशी आपके मुकदमे का जी। अच्छा, ये सब इनकी मिली भक्त है, इनको पैसा पहले ही लग गया था। आप कैसे कह सकती हैं कि पैसा लग गया? नहीं, हमें पता ना, इन्होंने जो हमारी कार्रवाई सुनी ही नहीं, एक मिनट भी नहीं सुनी, और इतनी बातें सुनाते थे ना, अल्लाह जानता जो सब बेटी वाले सुने तो जमीन में तस जाए। तो वजीर आला साहब और IG साहब तो कहते हैं कि जो आता है साहिल उसकी इज्जत करो, उसको चाय पिलाओ, उसकी बात सुनो, कोई चक्कर नहीं है, कुछ नहीं हुआ वहाँ पे ना, कोई चक्कर नहीं है। वो उन्होंने घर आया, ये शौकत चीमा हमारे घर आया, ये नक्शा जा करने वाले के लिए भी, कहाँ से कैसे बची कार्रवाई करने, कहते जब आपके पास पैसा नहीं था ना तो आपने ये दरखास्त क्यों दी? ये किसने कहा? ये शौकत चीमा ने। शौकत चीमा बिल्कुल, हाँ जी, ये SHO खुद आया था यहाँ पे? हाँ जी, हाँ, घर आए थे। अच्छा, तो उन्होंने कहा जब आपके पैसा नहीं था ना, आपके पास माल नहीं था, तो आपने ये कार्रवाई की क्यों है? यानी SHO ने आप लोगों को कहा कि अगर आपके पास पैसा नहीं था तो आपने क्यों दरखास्त दी? हाँ, तो फिर हमने कहा जिनका आदमी मर जाए या कोई ऐसा हादसा वो मर जाए, वो दरखास्त ना दे, कोई कार्रवाई ना। उसने कोई नक्शा वगैरह बनाने के पैसे वगैरह मांगे थे? हाँ जी, पैसे मांग रहे। कितने पैसे मांगे थे? वो हमने जो कह रही अभी हम गरीब है, हम नहीं दे सकते, मैं तो कोठियों में काम करती, 1 महीना हुआ यहाँ किराए पे आई हूँ मैं, इतनी गुंजाइश होती तो मैं भी 2-3 लाख रुपए थाने में देती तो मेरी बच्ची आज मेरे पास होती। आपको कैसे यकीन कि आप पैसे देती थाने में, पुलिस को पैसे देती और बच्ची मिल जाती है? ये उनकी जुबान है, उन्होंने पैसे मांगे, इसलिए मुझे यकीन है, उनके मेरे घर पे आके मांगा है उन्होंने। कितने मांगे आपसे? वो मांग रहे थे तो कहते कार्रवाई तब भी होगी जब आप हमें पैसा लगाएंगे। अच्छा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद? उसके बाद हमने जब इन्होंने कहा भी आप केस कचहरी में चला गया, कचहरी तक बात गई है, तो इन्होंने कहा भी इनका हक बनता है जब लड़की थाने में शिनाख्त करते हैं, जहाँ चीज इनको बयान करना चाहिए, बरामद तो करनी चाहिए ना लड़की, इन्होंने बरामद नहीं की लड़की, पर इनको पता था लड़की कहाँ। निकाह नामा थाने आया? निकाह नामा उसके भाई से बरामद हुआ है। अच्छा, भाई के साथ निकाह हुआ है। अच्छा, तो हमने पकड़ाया उस लड़के को। आपको कैसे पता चला कि ये लड़का इन्वॉल्व है? उसने मोहल्ले से पता चला ना, जहाँ हम मोहल्ले से पीछे से आए हैं ना, ये उनका गैंग है, वही है सारे। अच्छा, ये गैंग है वहाँ पे? कौन से मोहल्ले की बात कर रही हैं आप? यो भी बाबा फरीद ही कॉलोनी। अच्छा, वो भी साथ ठीक है, इसके दूसरी गली में। हाँ जी, ठीक है। तो बच्ची का पहले उससे मिलना जुलना था लड़के से? नहीं, बिल्कुल कोई ताल्लुक घर में आपका नहीं, मेरा जाना आना किसी के साथ नहीं है।
किसी के साथ कोई लिंक नहीं है। अच्छा, 13 साल की बच्ची को अगवा तो नहीं किया जा सकता, ये तो एक मतलब है ना, जो होना था जाहिर है कि हमारी तो हमदर्दियाँ आपके साथ हैं, आपको इंसाफ मिलना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं लगता है कि आपको बेटी की भी मिस्टेक लगती है किसी न किसी जगह पे? नहीं, मुझे तो अभी तक बिल्कुल नहीं लग रही, ये तो मेरी बच्ची सामने जब भी तक आएगी नहीं, मैं कुछ नहीं कह सकती, पता नहीं वो जिंदा है या मार दी है, पता नहीं क्या कर दिया उसके साथ, अभी तक तो 22 दिन आप बच्ची से मिली नहीं है अभी तक, शक्ल भी ये 17 दिसंबर का वाकया है ना जी, तो बच्ची आपसे नहीं मिली, आपको बच्ची को नहीं दिखाया गया, ना उसका नाखून तक नहीं दिखाया उन्होंने। आपने कहा पुलिस को कि बच्ची से मिलवाए सारा कुछ किया है, कहता अब खत्म हो गया आपका केस, खत्म हो गया केस? हाँ जी, बस खारिज, अब मतलब उनको निकाहनामा मिल गया कि बच्ची भागी नहीं, उसने निकाह गई है, निकाह किया, तो आपने कहा नहीं कि उसकी उम्र ही नहीं है निकाह की? नहीं, वो कुछ भी नहीं सुनते, वो और ही बातें सुना देते हैं हमें। अच्छा, आपने दिया बर्थ सर्टिफिकेट दिया उन्हें थाने वालों? जी सब कुछ दिया। तो उसमें तो 13 साल चंद माह उम्र है, 5 या 7 माह? हाँ इतनी उम्र है उसकी। आपने बताया नहीं कि 16 साल की बच्ची बालिग होती है, उससे पहले तो उसकी शादी हो ही नहीं सकती? नहीं, वो कहता है कानून इजाजत देता है, वो सारी हमें ये किसने कहा? ये भी उन्होंने थाने कहता है कानून इजाजत देता है, ये शौकत चीमा ने कहा या जुल्फकार? नहीं, शौकत चीमा और ये जुल्फकार दोनों वही है मजदूर, इनके सामने सारी बातें होती रहेंगी। अच्छा, इनके सामने बात होती है। उसका भाई पकड़ाया है ना हमने। आपको लास्ट टाइम कब बुलवाया थाने? लास्ट टाइम परसों बुलाया इन्होंने फिर फोन करके। अच्छा, क्या कहा फिर? तो भी लड़का था ना पकड़ाया हुआ उसका भाई को। अच्छा, उसके भाई को पकड़ाया तो उसको भी ऐसे रखा हुआ था, चाय पानी खाना सब कुछ अंदर मिल रहा है। आप जाते थे और आपको क्या मिलता था? हमें वो बदनामी और क्या मिलना, बातें सुनने को मिलती, बिल्कुल। अच्छा, तो लड़के को छुड़ाने के लिए उन्होंने लड़की को तो लाया है ना थाने, तो हम इनका काम था हमें बुलाते, हमें शिनाख्त कराते, पता नहीं किस लड़की को लेके आए हैं वो, हमें तो नहीं पता ना, तो वो कहते लड़के को ले गए हैं, शिनाख्त हो गई या लड़की मिल गई है उनके पास अपने घर में, बस केस खत्म हो गया। अच्छा, यानी केस खत्म हो गया, फिर आपने और कुछ नहीं कहा उन्हें? क्या कहना था, हम कहने जोगे होते तो इस जितने धक्के मैंने खाए हैं ना, तो अब लड़की मेरे पास होती, पर क्या करें हम गरीब हैं, गरीब की सुनाई कहीं भी नहीं है, इतने मेरे पास भी होते तो मैं थाने का मुंह भरा होता ना नोटों से, तो आज लड़की मेरे पास होती। यानी पैसा चलाती तो लड़की आ जाती? आ जाती, मैं साफ कहती हूँ, मैं पैसा देती तो मेरी लड़की मेरे पास होती, 24 घंटे तक मेरे पास। थाना कोट लखपत की पुलिस के बारे में आप कह रही हैं? हाँ जी, कोई क्या, उन्होंने आपकी इज्जत नहीं की, उन्होंने आपको बातें सुनाई और उन्होंने जो दिफा लगती थी वो पर्चे में नहीं लगाई? नहीं लगाई। ज्यादती की आपके साथ? बिल्कुल। अच्छा, तो लड़की ने आप समझती है कि रजामंदी से निकाह नहीं किया होगा? नहीं किया हुआ, या बिल्कुल श्योर शॉट? बिल्कुल श्योर, सब जबरदस्ती हुआ है उसके। वालदा से मतलब बच्चियां तो शेयर करती हैं ना? शेयर करती हैं, बिल्कुल, मैं आपकी बात समझ रही हूँ, हर चीज का मुझे पता है, पर मेरी बच्ची का कभी बच्ची ने कोई जिक्र आपसे नहीं किया कि मैंने शादी फला जगह करनी है? देखो, या आपने कहा हो कि नहीं मैंने यहाँ पे नहीं करनी इसलिए बच्ची चली गई? नहीं, वो किया तब होगा ना जब उसकी उम्र होगी, वो तो अभी बच्चों के साथ खेलती है, बाहर खेलती है, अभी उसका वो जहन ही नहीं है, मैं कैसे मान लूं? मतलब अभी कोई बात नहीं, जाहिर है वो बच्ची है, बच्ची है, और थाने वाले इस बात को मानने को तैयार नहीं, मानने को तैयार नहीं। आपने पर सर्टिफिकेट भी दिखाया, आपने सब कुछ दिखाया, लेकिन उन्होंने नहीं माना? नहीं माना, वो कहते हैं कि बच्ची ने अपनी मर्जी से शादी की। अपनी मर्जी से शादी? आप ये कहती हैं कि बच्ची ने अपनी मर्जी से शादी नहीं की? नहीं की, जो किया जबरदस्ती जोर जबर, मैं कह रही हूँ ना, मेरे सामने लाए ना उसको, लेके आए मेरे मुंह पे आके वो के। तो आप SHO अगर बात नहीं सुन रहा था, आप DSP पे चली जाती हैं, SP साहब पे चली जाती हैं? कहाँ जाते, आप जहाँ गए ना सारी बातें वापस ही आई हैं, जिसको हाथ डाल नहीं, वापस थाना कोट लखपत के अलावा किसी और जगह गई हैं, किसी और जगह अपनी इस फरियाद लेके गई हैं? जाहिर है पुलिस में भी सब एक जैसे नहीं होते, कुछ अच्छे लोग भी हैं। नहीं, जिधर भी जाने लगे तो उन्होंने कहा जाएंगे तो आपको बदनामी मिलेगी। ये आपको कहा किसने, पुलिस वालों? हाँ, जहाँ भी थाना कोट लखपत की पुलिस ने आपको कहा? बिल्कुल, कि जिस जगह आप जाएंगे आपको बदनामी मिलेगी, बदनामी मिलेगी, क्योंकि गलती आपकी है वो? हाँ जी, गलती आपकी है। अच्छा, यानी वो ये चाहते थे कि आप उनकी शिकायत लेके SP साहब के पास ना जाएं, या पुलिस के आला ऑफिशियल के पास ना जाएं? बिल्कुल। अच्छा, तो फिर आप नहीं गए? नहीं गए। अच्छा, तो आपके साथ किन लोगों ने दिया, आपके साथ मोहल्लेदार या आपके रिश्तेदार तो जाते होंगे ना थाने? बिल्कुल, मेरा जेठ है, मेरी ये जेठानी है, ये उस दिन के मेरे पास, ये मेरे भाभी है सारे, ये उस दिन के मेरे साथ है, ये भाभी की बहन है, ये उस दिन के साथ मेरे भाग दौड़ कर रहे हैं, अभी तुम्हारी बच्ची मिलेगी जरूर, हौसला पूरा इन्होंने मेरे साथ तावन किया है, बड़ा आसरा किया हुआ है इन्होंने मेरे साथ, पर फिर कहते हैं पैसे के बगैर कोई जिंदगी नहीं, गरीब की तो बिल्कुल जिंदगी नहीं, मैं तो साफ कहूंगी पैसे के बगैर गरीब की कोई जिंदगी नहीं। ऐसा क्यों कह रही हैं आप? नहीं, हम पता है ना, मैं जो 22 दिन निकाले हैं ना, ये अल्लाह जानता है मैंने कैसे निकाले, मेरे पास पैसा होता तो आज मेरी बच्ची मेरे पास होती। तो बच्ची भी आपको याद कर रही होगी अब? पता नहीं, मुझे पता है जब मर गई है, किसी को क्या पता है इस बारे में भी? आपकी छोटी? मेरी छोट नहीं, इसलिए मैंने खून तक नहीं देखा उसका।
मैं कैसे मान लूं वो जिंदा है। आपने उनसे इस्तदा की रिक्वेस्ट की कि भाई हमें बच्ची दिखा दें? बिल्कुल, मैंने हाथ जोड़े हैं उनके वकील के आगे जोड़े हैं आप जाके कचहरी में, भी अल्लाह का वास्ता मुझे अपनी बच्ची को एक दफा देखने दो, पर नहीं सुनते, वो कहते नहीं। तो अभी आपका केस तो चल रहा है ना अदालत में? चल रहा, खत्म कर दिया, अदालत से भी खत्म हो गया हुआ, कागज कुगज इनके पास ही थाने में। नहीं, थाने ने लिख के दे दिया, थाने वालों ने लिख के दे दिया, क्योंकि थाने वालों ने दिफा जो है ना वो सही नहीं लगाई थी। बिल्कुल नहीं, ये पर्चा भी खुद ही काटा है, हमने नहीं लिखवाया, कुछ भी नहीं लिखवाया। क्या मतलब, आपने दरखास्त खुद नहीं लिखवाई? दरखास्त सिर्फ हमने लिखाई, जो सब पर्चा है ना ये खुद ही काट के हमें दिया। आपने क्या लिखा इसमें, क्या गलत बयानी की एफआईआर में इन्होंने, पुलिस ने क्या गलत बयानी की, झूठ क्या बोला? अब यार मैं यही भी लिखा है, भी लड़की की हम उम्र है, कोई कर जा सकती है, ये अपने वालों पूरा जोर लगाया, भी लड़की खुद गई है, ठीक है, अपनी मर्जी से गई है, निकाह भी अपनी मर्जी से किया है उसने, जो भी किया अपनी मर्जी से किया है।